Hey guys, today I am going to unbox a premium hand watch from G-Shock brand that I brought from Amazon। और आप पैकेज को हमारे टेबल पर रखा देख भी सकते हो। सॉरी वीडियो थोड़ा लेट हो गया आने में क्योंकि मैं अपने वर्क में थोड़ा बिजी था। कोशिश रहेगा कि वीडियोस टाइमली अपलोड करता रहूं ताकि आप लेटेस्ट एंड यूनिक डिवाइसेस और उनकी सेटअप से रूबरू होते रहें। तो कुछ ऐसा पैकेज में शिप किया गया है Amazon की तरफ से। चलिए वॉच को इस Amazon पैकेज से बाहर निकाल लेते हैं। तो बॉक्स के अंदर से हमें मिलता है मेन यूनिट वॉच, यूजर गाइड, प्राइस एंड मॉडल टैग, वारंटी कार्ड एंड बिल। वारंटी के लिए आपको G-Shock वेबसाइट पर सीरियल नंबर रजिस्टर्ड करना होता है, जिसे मैं इस वीडियो के बाद कर लूंगा। आप लोग भी ऐसा जरूर करें ताकि इन फ्यूचर कुछ भी प्रॉब्लम हो आपके वॉच के साथ तो विदाउट एनी इशू आप वारंटी को अवेल कर पाए। सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट फॉर एवरी बायर्स। तो कुछ ऐसा दिखता है 14,395 रुपए का वॉच। और बता दूं कि ये मेरी लाइफ का फर्स्ट एवर प्रीमियम परचेज है वॉच में। सो आई एम वेरी हैप्पी टू ऑन इट। तो चलिए एक लुक लेते हैं कि कैसा दिखता है पहन लेने के बाद। अगर इस वॉच की कुछ हाईलाइटेड फीचर्स एंड स्पेक्स की बात करूं तो हमें मिलता है केस डायमीटर 56.2 मिलीमीटर्स का, जो अच्छा बड़ा है इन साइज, जो हंकी लुक्स देता है। एंड केस थिकनेस ऑफ 17 मिलीमीटर्स, 200 मीटर की इन डेप्थ वाटर रेजिस्टेंट मिल जाता है, प्लस मड रेजिस्टेंट एंड शॉक रेजिस्टेंट। तो काफी टफ वॉच है ये। अलार्म, काउंटडाउन टाइमर, लाइट, स्टॉप वॉच, डिजिटल कंपास, बैरोमीटर, थर्मोमीटर जैसे स्पेशल फीचर्स भी अवेलेबल है इस वॉच में। डिस्प्ले टाइप एनालॉग डिजिटल है, जैसा कि आप देख भी पा रहे हैं। 2 इयर्स की मैन्युफैक्चर वारंटी मिल जाती है फ्रॉम द डेट ऑफ परचेज। एंड द बेस्ट थिंग इज यू विल ऑल्सो गेट 6 मंथ एडिशनल वारंटी फॉर प्रोडक्ट रजिस्टर्ड ऑनलाइन। तो दोस्तों ये सिर्फ अनबॉक्सिंग एंड क्विक लुक था इस कैसियो G-Shock एनालॉग डिजिटल ब्लैक डायल मेंस वॉच मॉडल नंबर GG1185DR G661 का। उम्मीद करता हूँ आपको ये घड़ी काफी पसंद आया होगा। काफी लोगों का ये ड्रीम वॉच होता है, स्पेशली यंग बॉयज के लिए। मेरा भी था, जिसे आज हासिल कर पाया हूँ। and I am very happy to be a proud owner of this beautiful watch from G-Shock 1000 Mudmaster। अगर आपको ये वॉच बाय करनी है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में बाइंग लिंक दिया है।
लिंक क्लिक करके सीधा Amazon प्रोडक्ट पेज विजिट करके वहां से बाय कर सकते हो। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और कुल कॉन्सेप्ट के साथ। तब तक के लिए ख्याल रखें अपना और अपने परिवार के साथ आसपास के लोगों और नेचर का। बाय बाय एंड टेक केयर।